सो हेलो गाइस, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल ऋतिक टेक्निकल सपोर्ट। इस वीडियो में हम आपको बताएंगे सैमसंग के डिवाइस में ब्लूटूथ नेक बैंड जब आप लोग कनेक्ट करते हैं, बट आपको नेक बैंड कनेक्ट तो आप लोगों ने कर लिया, बट आपको साउंड नहीं आता है, म्यूज़िक नहीं आता है, ऑडियो नहीं आता है। तो कैसे आप यह प्रॉब्लम को ठीक करेंगे वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लेना है। ठीक है। तो ब्लूटूथ नेकबैंड में अगर आपको साउंड की प्रॉब्लम आती है तो सबसे पहले तो आप लोग अपने सैमसंग के डिवाइस को एक बार स्विच ऑफ करके स्विच ऑन करके देखिए। हाईली चांस है कि आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। या फिर अगर ये तरीका काम ना करे तो सेकंड आपको जाना होगा सेटिंग्स पे। और सेटिंग्स पे जाने के बाद जो है हम क्लिक करेंगे यहाँ पे जनरल मैनेजमेंट पे। उसके बाद रीसेट पे क्लिक करिए और जो हमें सेकंड ऑप्शन मिलता है रीसेट नेटवर्क सेटिंग्स का, सिंपल आपको अपने सैमसंग के डिवाइस की जो नेटवर्क सेटिंग्स होती है उसे रीसेट करना है। ठीक है। इसमें बेसिकली होगा क्या, जो भी गलत एक्टिविटी हुई होगी ब्लूटूथ में सब कुछ डिफ़ॉल्ट हो जाएगा, देन आपकी प्रॉब्लम भी ठीक हो जाएगी। ओके। इसमें आपका कोई भी डाटा डिलीट नहीं होगा, आपको निश्चिंत रहना है। तो सिंपल आपको यह मेथड का यूज़ करना है। टॉपिक इस कवर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।